लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे लंबे समय से हो रही है खांसी तो जरूर दें ध्यान, वरना हो सकती है सेहत से जुड़ी कई सारी समस्याएं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आमतौर पर हम खांसी को कोई गंभीर समस्या के रूप में नहीं देखते। मौसम बदलते वक्त हर दूसरा व्यक्ति खांसी से परेशान रहता है, लेकिन सही तरह से केयर करके ये समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाती है। कुछ घरेलू उपाय भी इस समस्या में कारगर साबित होते हैं, लेकिन कुछ मामलों में ये देखा जाता है कि खांसी लंबे समय तक चल रही है। अगर 8 सप्ताह से ज़्यादा समय तक खांसी चले तो इसे क्रॉनिक खांसी के नाम से जाना जाता है। जबकि बच्चों को अगर लगातार 4 सप्ताह तक खांसी ठीक ना हो तो इसे क्रॉनिक खांसी की श्रेणी में रखा जाता है। क्रॉनिक खांसी न सिर्फ शारीरिक परेशानी का कारण बनती है, बल्कि इसे कई तरह की अन्य समस्याएं हो जाती हैं, जैसे हर समय थकान महसूस करना, नींद में रुकावट आना और एनर्जी की कमी महसूस करना। अगर किसी को इस तरह की खांसी हो रही है तो उन्हें इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। लंबे समय से चल रही खांसी किसी अन्य बीमारी की ओर संकेत कर सकती है। क्रॉनिक खांसी के संकेत क्या हैं, मैं आपको बता रहा हूं। नाक बहना, नाक बंद होना, सीने में दर्द होना, सांस लेते वक्त छाती से आवाज आना, खांसी के साथ खून निकलना, सांस उखड़ना। क्रॉनिक खांसी का कारण पहला है अस्थमा। खांसी का एक मुख्य कारण अस्थमा को माना गया है। अस्थमा के मरीजों में अक्सर ये समस्या रहती है। बदलते मौसम के साथ उनकी खांसी कम या ज़्यादा हो सकती है। अस्थमा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कारण होता है। अगर मरीज को ठंड लग जाए तो मौसम में अचानक बदलाव आ जाता है तो मरीज की खांसी ट्रिगर कर सकती है, जो कि लंबे समय तक बनी रहती है। यही नहीं, किसी केमिकल के संपर्क में आने पर गंदगी के आसपास रहने के कारण भी इस तरह की समस्याएं हो सकती हैं। साइनस होने पर नाक बंद हो जाती है। यह बहुत ज़्यादा बलगम बनने लगता है। कई बार नाक में बिना एक्स्ट्रा म्यूकस बनने पर गले की ओर से और खिसक जाता है। ऐसे में एक रिफ्लेक्स होता है जिससे खांसी ट्रिगर होने लगती है। इस कंडीशन को अपर एयरवे कफ सिंड्रोम के नाम से जाना जाता है। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज, यह एक सामान्य समस्या है। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज होने पर पेट का ऐसे मुंह की ओर आने लगता है। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स होने पर पेट में जलन, सीने में जलन जैसी समस्या होने लगती है। शायद आपको पता न हो, लंबे समय तक चल रही खांसी का एक कारण गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज भी होता है। असल में जब बार बार एसिड मुंह की ओर आने लगता है तो इसमें गले में खराश हो जाती है और मरीज को खांसी होने लगती है। अगर समय रहते खांसी को कंट्रोल ना किया जाए तो गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज की कंडीशन और भी ज़्यादा बिगड़ जाती है। संक्रमण, खांसी संक्रमण होने के बाद भी बढ़ सकती है। संक्रमण गंभीर बीमारी की वजह से भी बनता है, जैसे निमोनिया, फ्लू या कोल्ड कफ आदि। ये सभी समस्याएं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी होती हैं। इसके अलावा पुरानी खांसी लंग इन्फेक्शन, टीबी या नॉन ट्यूबरकुलस माइक्रोबैक्टीरियल ऑर्गेनिज्म के कारण भी लंग से जुड़ सकती है। इन सभी बीमारियों का कारण खांसी लंबे समय तक चल सकती है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।